देखिए Asus का टफ गेमिंग हमें लैपटॉप रिसीव हुआ है, जो देख सकते हैं आप, पूरा डैमेज है ये। ठीक है, तो क्लाइंट ने बोला अभी मेरा बजट कम है तो मुझे यही रिपेयर करके दो, स्क्रीन नहीं डाल के देखो दो। और ये आप देख सकते हैं कैसे ये है ना। तो अभी इसको खोलते हैं, देखते हैं तो हम क्या कर सकते हैं। ये हमने रिपेयर कर दिया है, तो आप देख सकते हैं ये। ठीक है, तो इसको बड़ी मुश्किल से हमने किया है रिपेयर, ये कर दिया है फाइनल हमने।